आज जो वीडियो हम देखने जा रहे हैं वो है साउंड ऑफ वोवल ए पर आधारित। इसमें सीवीसी वर्ड्स दिए गए हैं। सी का मतलब कॉन्सोनेंट, बीच में वोवल होगा, फिर कॉन्सोनेंट होगा। ये सबसे पहला पार्ट है इस वीडियो का जो वोवल ए के ऊपर है। तो इसमें एक चीज़ खास आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहली, ए को ए बोला जाएगा। अब एक मैंने पहले वीडियो बनाई थी जिसमें बताया था कि बी के लिए बा बोला जाता है, सी के लिए का होता है, डी के लिए डा होता है। उन्हीं को आपको इसमें ध्यान में रखना है और फिर प्रैक्टिस करनी है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले एट वाले वर्ड्स हैं। टी के लिए आप जानते हो कि टा की साउंड आती है। अब उससे पहले अगर ए लिखा तो क्या बन गया? एट। तो ये जितने भी वर्ड्स हैं इनमें सब में ए टी लगा हुआ है, और जो उससे पहले कॉन्सोनेंट लगा हुआ है उसमें हिंदी वाली साउंड आपको जरूर याद रखनी है। मैं भी उसी प्रकार से पढ़ूंगी। अब ये सी है तो हम सी नहीं पढ़ेंगे, इसे का पढ़ेंगे हम। क एट कैट। पी को क्या पढ़ेंगे? प एट पैट। अब एस के लिए स एट सेट। ब एट बैट। ह एट हैट। एच के लिए हा की साउंड होती है हिंदी में। र एट रैट। व एट वैट। म एट मैट। ब एट बैट। तो ये साउंड आपको ध्यान में रखनी बहुत ज़रूरी है। फिर जो बच्चे उनसे अगर मान लीजिए मैं बैट की स्पेलिंग सुनूँ और नहीं पता तो कुछ भी बोल देते हैं, एम बोल देंगे, पी बोल देंगे, एस बोल देंगे। फिर ये मिस्टेक नहीं होंगी। बच्चे बड़े इजीली स्पेलिंग्स को समझ पाएंगे और ठीक से रीड कर पाएंगे। चलिए अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। डी के लिए डा साउंड होती है हिंदी से। अब ए उससे पहले लगेगा तो क्या बन जाएगा? ए डी एड। ये जितने भी वर्ड्स यहाँ पर लिखे हैं इन सब में लास्ट में ए डी एड ये ही वर्ड आएगा। और जो पहले वाला लेटर है उसे आपको हिंदी के हिसाब से पढ़ना है, ये याद रखना है। टी के लिए क्या आता है? ट एड टेड। स एड सेड। प एड पैड। म एड मैड। ल एड लेड। ह एड हेड। आप जानते ही हैं कि एच की साउंड हा होती है। आगे देखते हैं फा की एफ की साउंड क्या होती है? फ एड फैड। ड एड डैड। ब एड बैड। है ना कितना आसान पढ़ना? तो आप ऐसे रीडिंग करिए और सारे एक साथ नहीं रीडिंग करनी है। एक तरह के वर्ड एक बार लिख लीजिए आप और उनकी प्रैक्टिस करिए। 2 बार पढ़िए, 3 बार पढ़िए। अब आगे देखते हैं। जी लिखा है, जी की साउंड क्या होती है? ग। अब जी से पहले ए लगा। अब ए की साउंड हमने क्या बताई? ए। अब ग जी लग गया उसमें तो गा की साउंड एग। क्या लगेगा? एग। तो अब टी की साउंड टा होती है। ट एग टैग। स एग सैग। र एग रैग। ह एग हैग। ल एग लैग। ब एग बैग। न एग नैग। प एग पैग। ट एग टैग। है ना कितने इजी? इसमें आपको केवल प्रोनाउंस ही करना है, मीनिंग नहीं ढूंढना है बिल्कुल भी। चलिए आगे के वर्ड देखते हैं। यहाँ बी। बी की साउंड क्या बताई थी मैंने अभी? ब। अब बी से पहले ए लगा और ए की साउंड ए, तो क्या बन गया? एब। इनमें सब में क्या आएगा? एब। तो टी लिखा पहले ट एब टैब। न एब नैब। ल एब लैब। अब जे की साउंड होती है ज एब जैब। अब जी की क्या बताई थी? ग। एब गैब। फ एब फैब। ड एब डैब। क एब कैब। अब ये वर्ड्स हैं एप साउंड वाले। अब पा किससे बनता है? पी से। पी जहां होगा वहां पा साउंड निकलेगी। अब ए पी क्या बन गया? ऐप। तो इनमें आपको सब में ऐप की साउंड लास्ट में आएगी। सी से क्या साउंड बताई थी? क ऐप कैप। म ऐप मैप। अब जी की ग। ग ऐप गैप।
एल की ल ऐप लैप, न ऐप नैप, र ऐप रैप, स ऐप सैप, ट ऐप टैप। कितने इजीली पढ़ लेते हैं ना आप इनको। अब चलिए आगे देखते हैं। माँ के लिए क्या आता है? एम, और एम से पहले ए लगा तो क्या बन गया? एम। क्या लगा? एम। अब ये सारे वर्ड्स वो हैं जिनमें लास्ट में एम है। अब जे से क्या बनेगा? ज एम जैम, र एम रैम, य। अब वाई से बनता है य एम यैम, एच से ह एम हैम, प एम पैम। अब एन के लिए ना आता है, और एन से पहले ए लगेगा तो क्या बनेगा? एन। तो ब एन बैन। अब सी से का आता है? क एन कैन, फ एन फैन, म एन मैन, प एन पैन, र एन रैन, ट एन टैन, व एन वैन। इसमें जितनी प्रैक्टिस आप करेंगे उतने अच्छे तरीके से आपकी रीडिंग हैबिट्स इम्प्रूव होती चली जाएंगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में लिख के आप ज़रूर बताइए। और नेक्स्ट वीडियो आपको ताकि जल्दी से मिले